एक मादा ईगल एक बार में 2 से 3 अंडे देती है। अंडे देने के 2 हफ्ते बाद इन अंडों से ईगल के बच्चे बाहर आते हैं। बच्चे बाहर आते ही अपनी भूख मिटाने के लिए आपस में लड़ाई करते हैं और जो इस लड़ाई में हारता है उसे ईगल अपने नुकीले पंजों से मार देती है। फैक्ट नंबर 2, क्या आपको पता है कि एक बफर फिश के शरीर में इतना जहर होता है कि ये एक बार में 30 लोगों को आसानी से मार सकती है। फैक्ट नंबर 3, एक कोयल नाम की पक्षी अपनी पूरी लाइफ में कभी घोंसला नहीं बनाती। ये हमेशा दूसरे पक्षियों के घोंसले में जाकर अंडे देती है। फैक्ट नंबर 4, क्या आप जानते हैं कि एक मेल डॉल्फिन की लंबाई 32 फीट और वजन 400 किलो होता है। वैसे क्या आपको डॉल्फिन पसंद है? कमेंट करके जरूर बताना।